मेरा नाम केसर सिंह है और मैं मूलधार गांव से जौनपुर टिहरी गढ़वाल से हूं, उत्तराखंड। और क्या करते हैं आप? मैं एक नेचर गाइड हूं, नेचुरलिस्ट बोल सकते हैं आप। और मेरी जो जर्नी स्टार्ट हुई है वो लगभग 7 सालों से मैं ये काम कर रहा हूं। और मैं बर्ड वॉचिंग और बटरफ्लाई और नेचर वॉक करवाता हूं। कब से शुरू किए और कैसे सीखे ये? दरअसल 2015 जून में एक कार्यक्रम बर्ड वॉचिंग नेचर गाइड का एक यहाँ पर देवलसारी में ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाया था संजय सोंदी जी ने और अरुण भाई के वहाँ पे। तो वहाँ पे मैंने पहली बार उस ट्रेनिंग प्रोग्राम में क्या बोलते हैं वो गया था। तो वहाँ से मेरी जो ये जर्नी स्टार्ट हुई है। इसके बाद देहरादून में और एक बार मुंबई भी गया था 1 हफ्ते के लिए भारतीय विद्यापीठ में। अच्छा। वहाँ पे भी थोड़ा बहुत सीखा और कुमाऊँ मंडल में भी 1-2 जगह गया हूँ मैं। तो मतलब काफ़ी सारी कम से कम 10 जो हैं इस तरह के ट्रेनिंग प्रोग्राम अटेंड किए मैंने। तो ये देवलसरी में आप नेचर गाइड करते हैं ना? जी। उसके अलावा कहीं और भी हैं? दरअसल अभी पिछले 2 सालों 19 और 20 में मैंने मसूरी और आसपास के जो एरिया हैं धनोल्टी चंबा ऐसे यहाँ पर युवाओं के साथ मतलब 2 साल का ट्रेनिंग प्रोग्राम भी दिया है, जिसमें कम से कम 15 युवा थे जिनको मैंने बर्ड वॉचिंग और ये नेचर वॉक का थोड़ा बहुत जो मैंने सीखा हुआ है उनके साथ शेयर किया। और वो भी अपनी जगह पे मतलब इस तरह का काम कर रहे हैं। अच्छा। तो पहले जो ट्रेनिंग है उसमें बर्ड्स बटरफ्लाइज दोनों दिखाए थे उन्होंने? जी 3 दिन का जो ट्रेनिंग प्रोग्राम था उसमें ये सब और जैसे फ्लोरा फ्यूना उसके बारे में भी थोड़ा बहुत। पर 3 दिन में तो अब आपके साथ हम लोग पिछले 4-5 दिन चल रहे हैं ना, आपको तो बहुत सारी बर्ड के कॉल बटरफ्लाइज काफ़ी कुछ माने, वो तो 3 दिन में नहीं सीखे होंगे। तो दरअसल मैं 2015 से लगातार अब लगा लो आपकी 7वां साल चल रहा है। तो इसमें मैं अपने आप में भी काफ़ी किताबों के माध्यम से लोग जैसे टूरिस्ट आते हैं उनके माध्यम से काफ़ी कुछ सीखने की कोशिश करता हूँ और कोशिश कर रहा हूँ। तो अभी थोड़ा बहुत मुझे अपने जो ये क्षेत्र है हिमालय क्षेत्र जो है इसमें मुझे मतलब यहाँ की बर्ड बटरफ्लाइज और जैसे थोड़ा बहुत ट्रीज़ एंड प्लांट्स वगैरह के बारे में थोड़ा जानकारी है। तो आपको लगता है कि ये नेचर गाइड का काम जो है वो युवाओं के लिए पहाड़ों में अच्छा है? मैं मानता हूँ कि बहुत अच्छा है। दूसरा इससे क्या हो जाता है कि हम प्रकृति से बहुत नज़दीक हैं हम लोग। तो प्रकृति के नज़दीक होने हमारे आसपास हमें रोज़ कुछ चिड़ियाएँ हर चीज़ मतलब दिख रहा है। जंगल हमारे बिल्कुल पास में है। तो जिसको रुचि हो वो आसानी से सीख सकता है। और इसमें जंगल जानवर बचाने का भी काम फिर आप कर पाते हैं? हाँ बिल्कुल, इसमें सबसे बेहतरीन यही है कि मतलब अगर आप एक प्रकृति से जुड़े व्यक्ति हैं तो इससे क्या होता है कि जो वन्य जीवों को बचाने में जैसे जंगलों में आग लगी उसको बुझाने में मतलब काफ़ी सहायताएं होती है। और आपके अंदर एक मतलब जब आप प्रकृति के नज़दीक हैं और प्रकृति से प्यार करते हैं तो फिर ये चीज़ें आप अपने आप कर लेते हैं अपने फिर? आप मतलब कर लेते हैं। अच्छा अच्छा अच्छा।